फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको C61 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय अगर आवाज नहीं जाती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको अपने फोन को एक बार ना रिबूट कर लेना है। अगला काम ये करना है, आपके फोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन कर लेना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये वाला ऑप्शन आपको टैप कर लेना है। अब आपको इस पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप जो लिखा हुआ है इसे आपको टैप कर लेना है। अब आपको इस पेज में नीचे आना है और आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऑप्शन आपको टैप करना है। एंड्रॉइड सिस्टम के इस पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका पेज आता है, इसे ओके करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना, छोटा सा माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण हमारे मोबाइल फोन से कॉल करते समय आवाज नहीं जाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो माइक के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना है इस बात का। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर है सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप कर लीजिए, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा फैक्ट्री रीसेट, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।